सुप्रभाद बच्चों, आप सबका हिंदी की क्लास में एक बार फिर स्वागत है आश्रा करती हूँ, आप सबी स्वस्थ होंगे और मन लगा कर पढ़ाई कर रहे होंगे बच्चों, आज हम एक नया व्यंजन सीखेंगे, त्र बच्चों, यह है व्यंजन त्र यहां त्रव एंजन से सम्मंदित कुछ चित्र दी हुए हैं, आपको मैम के साथ उनका उच्चारण करना है त्र से त्रिशूल, आपने भगवान शिफ के पास त्रिशूल देखा है ना त्र से त्रिशूल, त्र से त्रवुज, त्रवुज को इंगलिश में ट्राइंगल भी कहते हैं, त्रवुज के तीन भुजाएं होती हैं, यानि थ्री साइड्स होती हैं, इसलिए इसे त्रवुज कहते हैं, अभी मैम आपको एक छोटी सी कवीता सुनाएगी त्र से त्रिशूल है शिव के पास, करता है दुष्टों का नाश आप सबको अच्छा लगाना, अभी हम व्यंजन्त्र लिखना सिखेंगे बच्चों, हम व्यंजन्त्र हमारी हिंदी की नोटबुक में लिखना सिखेंगे हमारी हिंदी की नोटबुक में 5 लाइन्स दी हुई हैं 1, 2, 3, 4, 5 हम बीच की 3 लाइन्स में अपना व्यंजन्तर लिखेंगे सबसे पहले हम दूसरी लाइन से चौती लाइन के बीच में एक खड़ी रेखा बनाएंगे इस तरीके से अब हम तीशी लाइन पर अपनी पैंसिल रखकर तीशी लाइन से दूसी लाइन के बीच में एक तर छी लेखा बनाएंगे लेकिन वह दूसी लाइन को टस नहीं करनी चाहिए अब हम वहासे एक छोटा सा कप बनाते हुए एक तिर्ची रेखा बनाएंगे जो वापस तीसी लाइन पर आएगी इस तरीकी से अब हम तीसी लाइन पर अपनी पैंसिल रखकर चौती लाइन तक एक तिर्ची रेखा बनाएंगे उपर दूसी लाइन पर हम एक लेटी रेखा बनाएंगे बच्चों यह है बन गया हमारा व्यंजन त्र हम एक बार से फिर सीखते हैं दूसी लाइन से चौथी लाइन की बीच में खड़ी रेखा तीसी लाइन पर पैंसिल रखकर दूसी लाइन तक एक तिर्ची रेखा वहां से एक छोटा सा कव बनाते हुए पुने तीसी लाइन तक तिर्ची रेखा और तीसी लाइन से चौथी लाइन की बीच में एक और तिर्ची रेखा और दूसी लाइन पर एक लेटी रेखा यह है बन गया हमारा व्यंजन त्र हम एक बार फिर लिखने की प्रैक्टिस करते हैं दूसरी लाइन से चौथी लाइन के पीछ में standing line इस तरीके से तीसी लाइन से दूसरी लाइन तक एक slanting chain but वो दूसरी लाइन को daw ठको नहीं करनी चाहिए वहाँसे कर गूरा से कर बनाते हुए तीसी लाइन तक एक deform slanting line इस तरीके से और तीसी लाइन से चौथी लाइन तक एक दूसी slanting लाइन इस तरीके से और दूसी लाइन पर एक slipping लाइन यह बन गया हमारा वेंजंत्र बच्चो आप इसी तरह से वेंजंत्र लिखने की प्रैक्टिस करना घर पर रहिए स्वाक्षित रहिए ओके बाइए हैव नाइस देग